Hi, this is Ananya Swaroop, and you're watching Lawman Pastry CineBlitz. And today with us, we have the very talented Javed sir, Alka ma'am, and Himesh sir. Hi, all of you. How are you feeling today? Very good. Absolutely. Fine, thank you. Thank you very much. So this show is getting a lot of good response. Firstly, I want to know, how is this show? Because there are a lot many shows which are finding singing talents. How is your show different from others? I feel talent is something which defines a show, and we have not great talent, we have greatest talent, I can promise you. And at the moment I think there is no singing show, so we are the only singing show at the moment, and I think the show is going to really work because of the great singing which is going to happen. Wow, that's really well put. Ma'am, what would you want to say? I would say that the show is a little different, in the sense that we have three layers. The contestants, the tiny dots contestants. Then we have the captains above them, four captains who would groom them, and above the captains are the judges. So it's basically interaction of the three lots. And so I think it makes a very interest for a very interesting combination, and there's a lot of scope to do a lot of things. ऐसा होगा कि एक टीम चार कैप्टन्स उनको ग्रूम करेंगे और उनके टैलेंट को और ज़्यादा निखारेंगे और फिर उसके बाद में हम उसको जज करेंगे. कहीं ना कहीं सब लोग इसमें इन्वॉल्व रहेंगे, तो ये एक बहुत ही यूनिक कॉन्सेप्ट है और मुझे बड़ी खुशी है कि हम इस शो के साथ में जुड़े हुए हैं और बहुत एक्साइटेड हैं कि क्योंकि जिस तरह का जो टैलेंट हमें मिला है वो मैं समझता हूँ कि लोग जब देखेंगे सुनेंगे तो दांतों तले उंगलियां दबा लेंगे. इट्स ऑलरेडी साउंडिंग सो एक्साइटिंग. सो बिकॉज यू पीपल कम विद अ ग्रेट एक्सपीरियंस, व्हाट वुड यू से इज योर क्राइटेरिया व्हेन यू आर जजिंग दीज लिटिल किड्स? व्हाट इज योर क्राइटेरिया? परफेक्ट सुर एंड ग्रेट टोनल क्वालिटी एंड एक बेसिक एफर्टलेस सिंगिंग विच इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट. But at the same time, something which is going to work in the practical scenario of the music industry. Because ये जो बच्चों के show में it's very important that they take the right step, whether they should go to that next level and work very hard in the music industry or try some other profession. Because eventually it will define their career and their progress in life, which is why the families are so emotionally attached to the kids, you know, coming on this platform. So for me it is very, very important that they take the right step if they truly deserve and they know that they will be able to make it. You know, of course finally it's destiny which works, but at least aap mein wo sare ingredients hone chahiye ki aap Bollywood mein ya apni ek music industry mein ek connect bana sake. To wo point of view se mujhe lag raha hai ki kitni baar aap sab aap mein sab kuch perfect hai lekin fir bhi kahin na kahin on a कंप्लीट करियर लेवल पे आप उसको प्रोफेशन बनाए या नहीं बनाए, वो बच्चे की एज में आप डिसीजन ले लें तो आपकी आगे प्रोग्रेस एक करेक्ट एज पे आपकी यू नो रोजी रोटी कमाई शुरू हो जाएगी राइट टाइम पे. तो वो पॉइंट ऑफ व्यू से मेरा ज़्यादा रहता है कि मैं प्रैक्टिकल अप्रोच में भी उसकी सिंगिंग के पॉइंट ऑफ व्यू को डिसाइड करूँ. आई थिंक दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. फॉर यू मैम, व्हाट वुड योर क्राइटेरिया बी? द वॉइस क्वालिटी, फर्स्ट ऑफ ऑल एन अट्रैक्टिव वॉइस. Definitely the potential. Sometimes a singer is raw, you know, may not be singing very well. But then one can figure out that there is potential. And if you tap it and if you groom the person correctly, you can come out with, do wonders. True. So the underlying potential, that is important. Of course, the presentation and everything else. But the entire package is important. But most of all, what is important is the voice and the potential. Okay, for you? मैं समझता हूँ कि बच्चे में मैं ये देखता हूँ कि उसके अंदर नेचुरल टैलेंट कितना है और गॉड गिफ्ट उसको कितना मिला है, और इसके बावजूद जब इसका ग्रूमिंग होगा तब वो किस लेवल पर पहुँचेगा या किस लेवल पे परफॉर्म करेगा. मेरा ये
मेरी ये नज़र रहती है बच्चे पर. और दूसरी बात ये कि सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ सुर होना चाहिए, सुरीला होना चाहिए. Wow, that was very well put. Also, as a show, viewer attraction is very important. So how, as judges, does it help? And what is, how is the show made that you get more viewer attraction than other reality shows that are ongoing? I think that is very important because kitni baar ye, you know, ek reaction aata hai ki this is done for TRPs or this is done for exposure and reach. But I don't think agar koi bachcha wahan ro raha hai, to wo fake ro raha hai. ये सब मैंने कोई अभी सडनली मैं आपको बोला अभी रोना शुरू कर दो तो ऐसे थोड़ी कोई रोता है. वो इमोशनल कनेक्ट तो उसका है ही. और वो चीज़ को अगर कभी उसके इमोशंस को दिखाया जा रहा है कि उसकी क्या जर्नी रही है, वो क्यों दिखाया जा रहा है, ताकि ऑडियंस के साथ उसका रीच और उसकी कनेक्ट बने. वो कनेक्ट से ऑडियंस उसकी पूरी फीलिंग्स को समझ सके. जैसे एक सेलिब्रिटी, एक नया एक्टर लॉन्च होता है तो आप उसके पेरेंट्स के बारे में बात करते हैं, आपने ट्रेनिंग क्या की वो बात करते हैं. उसी तरह यहाँ पर एक सिंगर लॉन्च हो रहा है और उसके जर्नी के बारे में आप बात करते हो ताकि इमोशनली वो कनेक्ट करे ऑडियंस के साथ और ऑडियंस उसको जुड़कर अपना स्टार माने और उसके घर में रोज़ी रोटी बरकत आए. तो मुझे लग रहा है कि रीच, TRP, एक्सपोजर बहुत ज़रूरी है, एंटरटेनमेंट का पैकेज बहुत ज़रूरी है और दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अ शो. बट ग्रेट सिंगिंग का शो है तो ग्रेट सिंगिंग होनी चाहिए. जो सुपरस्टार सिंगर में ग्रेट सिंगिंग है. आई फील मोस्ट इम्पॉर्टेंट है कि सब्सटेंस हो शो में. वी ऐड फ्रिल्स एंड ऑल बिकॉज देयर आर लॉट ऑफ लाफ्टर एंड देयर आर गिमिक्स एंड वी प्ले प्रैंक्स एंड वी प्ले विद द किड्स एंड ऑल दैट स्टफ. बट द बेसिक मैटर जो है, मतलब दैट इज द कंटेस्टेंट्स, उनकी सिंगिंग, दैट इज अ विनिंग पॉइंट. If your substance is good, if your contestants are good, if they're singing well, that is the biggest scorer, I would say. बाकी चीज़ें तो हैं, वो अपने हम लोग पेपअप कर देते हैं शो में, वो अपने आप ही बाकी चीज़ें बन जाती हैं. बट एज आई सेड, कंटेस्टेंट्स अच्छे हों, अच्छा गाएँ, तो द शो इज़ अ श्योर शॉट विनर. ओके, वही मैं उसको ही आगे बढ़ाऊँगा कि अगर टैलेंट में दम नहीं है तो कितना भी आप उसको संवारने की, सजाने की कोशिश करें, शो नहीं चल सकता. टॉकिंग अबाउट द इंडस्ट्री, म्यूजिक इंडस्ट्री, ऑल्सो दिस क्वेश्चन टू यू एज वेल, इट हैज़ चेंज्ड अ लॉट. रैप कल्चर आ गया है अभी, मोर पीपल आर लिसनिंग टू हिप हॉप. वो क्लासिक सॉन्ग्स कहीं खो गए हैं. देयर इज रेंडिशंस एंड ऑल्सो देयर आर एक्टर्स. देयर इज बिग डिबेट कि एक्टर्स सिंगिंग क्यों कर रहे हैं. सो व्हाट इज योर व्यू पॉइंट ऑन दैट? मुझे लग रहा है कि जिसको जो करना है वो करना चाहिए. उसका रीज़न ये है कि आप क्यों किसी से परमिशन लो? आपका कनेक्ट ऑडियंस के साथ है. अगर ऑडियंस को अच्छा लगता है तो आपको अगली बार फिर मौका मिलेगा. नहीं मिलेगा तो वैसे ही वो ऑडियंस, तो इवेंचुअली ऑडियंस अपना वर्डिक्ट देती है. चेंजिंग ट्रेंड्स हमेशा हर 2 साल में आते हैं, फिर वो फिर चेंज हो जाते हैं. और जो क्लासिक्स हैं वो हमेशा एवरग्रीन रहते हैं. तो मुझे लग रहा है कि जो अभी एक्सपोजर बढ़ा उसकी वजह से डिफरेंट जोन्स के जो आर्टिस्ट हमें मिल रहे हैं वो तो बहुत अच्छी चीज़ है. एंड उसको जो अभी थोड़ी सी जो खिचड़ी लग रही है वो इसलिए लग रही है बिकॉज सब बॉलीवुड की तरफ जो ज़्यादा जा रहे हैं. और वेस्ट की तरह अगर हम आर्टिस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से सिर्फ फोकस करें कि ये आर्टिस्ट अपना डायरेक्ट कनेक्ट ऑडियंस के साथ जो बना सकता है डिजिटली, वो अभी कर रहा है लेकिन सक्सेस नहीं मिलती बिकॉज रेडियोज़ पे उसके गाने उस तरह से पॉपुलर नहीं हो रहे हैं. रेडियोज़ जैसे ही उसका कनेक्ट बनाएंगे, जो बहुत जल्द मुझे लगता है कि वो चेंज आ जाएगा. बॉलीवुड में 200 फिल्में बनती हैं, 5000 6000 सिंगर्स और कंपोजर्स आते हैं. और अभी मैं जैसे आपका कोई ब्लॉकबस्टर गाना आप बताइए मुझे, कोई भी सुपरहिट गाना उसका सिंगर या कंपोजर बोलूँगा तो आपको पता ही नहीं है. तो वो इसीलिए नहीं पता है जबकि आप 20 बार रोज़ सुनती हैं बिकॉज उसकी आइडेंटिटी मिस हो रही है. वो आइडेंटिटी बनाने का जो दौर
मैंने देखा है, अलका जी ने देखा है, जावेद जी ने देखा है, या बहुत बड़े बड़े आर्टिस्टों ने देखा है जो आज के आर्टिस्ट नहीं देख पा रहे हैं, वो दौर की वजह से आपने अभी ये सवाल पूछा है और वो मुझे लग रहा है उसका जवाब ये चेंजिंग टाइम्स में तब मिल जाएगा जब रेडियोज़ ये सारे गाने बजाएंगे इंडिविजुअल सिंगर के, फिर बॉलीवुड प्रोन नहीं होगा बिकॉज माइकल जैक्सन टॉम क्रूज के लिए कभी गाना गाता नहीं है। तो वो जो बॉलीवुड के पॉइंट ऑफ व्यू से अभी तक एक 50 साल से इंडस्ट्री चल रही थी उसका चेंजिंग फेज़ है, ट्रांजिशन होते ही एक साल में बहुत चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। एंड आई थिंक ये थोड़ा बहुत जो खिचड़ी वाला सवाल आपका है मुझे लग रहा है बदल जाएगा, बट क्लासिक इज क्लासिक। सी आई फील यहाँ पर ना भेड़ चाल है, एक ने रैप किया वो चल गया थोड़ा बहुत तो सारे रैप करने शुरू कर देंगे। अगर कोई गाना पंजाबी फोक का कोई चल गया कोई गाना बहुत ज़्यादा मतलब बजने लगा तो सब वो ही शुरू हो जाते हैं। अब रीमिक्स शुरू किया तो सब रीमिक्स ही कर रहे हैं। सो इट्स हिमेश जी ने बहुत पोलाइटली बोला, थोड़ी सी खिचड़ी में मेरे हिसाब से बहुत बड़ी खिचड़ी पक रही है फिलहाल। बट एनीवेज द थिंग इज दैट जैसा कि कहावत है द ओनली थिंग दैट इज कॉन्स्टेंट इज चेंज। अब चेंज होकर जो हमारे जो 90s की बेरिटीज चल रही थी वो चेंज होकर अभी ये दौर आया हुआ है फिलहाल, एंड देर इज नथिंग रॉन्ग विद चेंज, बट इट्स जस्ट दैट I think it needs to move forward and go back to the to the melody thing. It's time for the change to change again. Yeah, that's what I feel. Last question पूछना चाहूँगी कि World Music Day आ रहा है, so what would you want to tell your audience? World Music Day हमारे लिए बहुत बड़ा दिन है, because music का कोई भी दिन जो celebrate किया जाता है और वो हमारी पहचान है, so I'm really grateful to all music lovers और बस इसी तरह हम सबको अपना प्यार देते रहिए और दुआएं रखिए, आशीर्वाद दीजिए कि हम और मेहनत कर सकें और एक न्यू कमर की तरह वापस नेक्स्ट लेवल पर जाने के लिए जो मेहनत फर्स्ट गाने में थी जो हम सब कोशिश करते हैं और वो जोश आते रहे और आप लोग के प्रेयर्स हमें मिलते रहे। I would just say like music for me is like my heartbeat. If music stops, my heartbeat stops. So I would just request सारे लोगों को कि let your heartbeats run wild all the way and enjoy music all your life. मैं यही कहना चाहूँगा कि म्यूज़िक ऑफकोर्स एक म्यूजिशियन की ज़िंदगी होता है, हमारी ज़िंदगी मेरी भी ज़िंदगी है, म्यूज़िक नहीं तो हम नहीं, और म्यूज़िक चाहे वो म्यूज़िशियन हो, चाहे वो सिंगर हो, चाहे वो किसी भी तरह से म्यूज़िक से जुड़ा हुआ वो इंसान हो, मैं उसको यही कहना चाहूँगा कि अच्छा म्यूज़िक सुनिए, एंजॉय कीजिए, म्यूज़िक एक ऐसी देन है कि जो ऊपर वाला बहुत कम लोगों को देता है, हर इंसान को ये नहीं मिलता। और आपका मैं ऑडियंस से भी ये बात कहना चाहूँगा कि आपकी वजह से हम इस काबिल बने हैं, जहाँ भी हम जिस मुकाम पर भी पहुँचे हैं आपका ऐसे ही प्यार, आपकी दुआएं और आपका आशीर्वाद हम पर ऐसे ही बना रहे ताकि हम और बेहतर से बेहतर आपको एंटरटेन करते रहें और आपके दिलों को यूं ही गुदगुदाते रहें। ओके, ऑन दैट नोट थैंक यू सो मच फॉर गिविंग अ टाइम। हाय, दिस इज जावेद अली। हाय, दिस इज अलका याग्निक। हाय, दिस इज हिमेश रेशमिया। एंड यू आर वॉचिंग मी ऑन CineBlitz। यू आर वॉचिंग मी ऑन CineBlitz। यू आर वॉचिंग मी ऑन CineBlitz।